In the last class, we have learned about the definition of different types of matrices and how they are formed. In this class, we will see how the different types of operation, mathematical operation, can be performed in the matrix. So first mathematical operation is the addition of two matrices. So first we have to study, or we have to learn or know, how addition of two matrices can be calculated. So if A is a matrix whose element is generated by Aij, and the second matrix B whose element is Bij, are the two matrices of same order. That means addition of matrix होने के लिए दोनों matrix का order same होना चाहिए. यहाँ पे हम लोग ध्यान दें, तो A के साथ में Ij, I जो है row को denote कर रहा है, J जो है column को denote कर रहा है. उस तरह से B में I जो है row को denote कर रहा है, J जो है column को denote कर रहा है. दोनों का same order है. मान लेते हैं उसका order है m into n, मतलब matrix A का भी order m into n है और matrix B का भी order m into n है. Then the sum of two matrices A and B is defined as the another matrix C whose element is Cij. मान लेते हैं दोनों को ऐड करने से, A और B को ऐड करने से दूसरा कोई टर्म मिला Cij, उसका भी ऑर्डर जो है m into n का होगा. Where Cij is equal to the sum of Aij plus Bij for all possible values of I and j. This is the definition of matrix. If A and B are not in the same order, अगर A और B matrix का order जो है अगर same order का ना हो, तो A plus B is not defined. तो जो भी matrix के addition के problems होंगे, उसको solve करने से पहले हम लोग को verify करना हो कि matrix A या B या उससे ज्यादा कोई भी और भी value दिया हुआ है, सभी का जो order हो वो same होना चाहिए. Example में देखते हैं, A is given root 3 1 minus 1 2 3 0. His order is 2 row and 3 column, first, second and third, 3 columns, 1 and 2, 2 rows and 3 columns. Here B is 2 root 3 1 minus 2 3 1 by 2. It is also a order of 2 into 3, 2 rows and 3 columns. So first we have to see the their orders are same, dono ka order same hai. तो मैट्रिक्स का एडिशन ए और बी का पॉसिबल है. सो ए प्लस बी, अब ये वाले एलिमेंट को हम लोग क्या करना होगा, इसके क्रॉसपोंडिंग एलिमेंट के साथ ऐड करना होगा. सो रूट थ्री प्लस टू, तो रूट थ्री प्लस टू, वन प्लस रूट थ्री, तो वन प्लस रूट थ्री, देन क्रॉसपोंडिंग माइनस वन प्लस वन, सो माइनस वन प्लस वन. सिमिलरली टू प्लस माइनस ऑफ माइनस टू, माइनस टू, थ्री प्लस थ्री, जीरो प्लस हाफ, लिख लिया हम लोगों ने. अब इसको सिंपली ऐड कर लेंगे, तो रूट थ्री, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं टू इंटू टू प्लस रूट थ्री, इसको रूट थ्री प्लस वन लिख सकते हैं. माइनस वन प्लस वन जीरो हो जाएगा, टू माइनस माइनस टू हो जाएगा जीरो, और थ्री प्लस थ्री हो जाएगा सिक्स, एंड जीरो प्लस हाफ इज इक्वल टू वन बाई टू. But as we know that A is equal to, दूसरे फॉर्म में हम लोग देखते हैं कि जहां पे मैट्रिक्स एडिशन जो है वो पॉसिबल नहीं है. तो मान लेते हैं कि A है जिसका ऑर्डर है 2 3 1 0, ऑर्डर है यहाँ पे 2 रोज एंड 2 कॉलम, 2 इंटू 2 का हो गया. और B एक मैट्रिक्स है 1 2 3 0 1 0 1, इट इज ए मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2 इंटू 3, बिकॉज यहाँ पे 2 रो है, 2 रो है और 3 कॉलम है. तो देख रहे हैं दोनों का ऑर्डर सेम नहीं है, इसलिए ए प्लस बी इज नॉट डिफाइंड. सो एज द ऑर्डर ऑफ ए इज नॉट इक्वल टू ऑर्डर ऑफ बी. ये हो गया मैट्रिक्स एडिशन. काफी सिंपल है, सिर्फ हमको ध्यान रखना है कि इसमें दोनों मैट्रिक्स का या उससे ज्यादा मैट्रिक्स जो हो, दोनों का ऑर्डर जो है वो सेम होना चाहिए. नेक्स्ट we will move further, that is multiplication of a matrix by a scalar. किसी matrix को अगर किसी scalar quantity से multiply करते हैं तो क्या होता है. In general, a multiplication of a matrix by a scalar is defined as if A is equal to Aij,
having order m into n, that is m represent number of row, n represent number of column, is a matrix and k is a scalar, then k is another matrix which is obtained by multiplying each element of a by a scalar k. मतलब सभी elements को हम लोग को किससे multiply करना होगा, k से multiply करना होगा. In other words, we can write as k is equal to k times, अगर a का value a i j है तो a i j, k value जो है अब अंदर चला जाएगा और सारे elements के साथ multiply हो जाएगा, तो ये हो जाएगा k a i j is equal to m into n for all possible values of i and j. अब इसको example से देखते हैं. मान लेते हैं एक मैट्रिक्स है हमारा a 3 1 1.5 root 5 7 -3 2 0 5. ये मैट्रिक्स है हमारा 3 × 3 का, क्योंकि इसमें ऑर्डर है हमारा 3 × 3. इसमें हमको ऑर्डर देखने का जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. अब यहाँ पे 3 × a कर रहे हैं, 3 से अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, 3 एक स्केलर है, तो ये 3 आगे हम लिख लेंगे और ये 3 जो है सारे एलिमेंट्स के साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, फिर इसके साथ, फिर इसके साथ, फिर इसके साथ, फिर देन 2 के साथ, देन 0 के साथ एंड 5 के साथ, सभी के साथ मल्टीप्लाई होगा. सो 3 × 3 इज 9, 3 × 1 इज इक्वल टू 3, 3 × 1.5 इज इक्वल टू 4.5, 3 × √5 इज इक्वल टू 3 √5, 3 × 7 इज इक्वल टू 21, 3 × −3 इज इक्वल टू −9, 3 × 2 इज इक्वल टू 6, 3 × 0 इज इक्वल टू 0, 3 × 5 इज इक्वल टू 15. इसी तरह से इसमें हम लोग नेगेटिव और मैट्रिक्स भी डिफाइन कर सकते हैं. नेगेटिव क्या होगा, अगर किसी भी क्वांटिटी को हम लोग मैट्रिक्स को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं. सो द नेगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स इज डिफाइंड एज माइनस ऑफ ए, एंड वी कैन डिफाइन इज एज माइनस ऑफ ए इज इक्वल टू -1 से अगर सारे एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर दे तो उसके मैट्रिक्स हमको नेगेटिव मिल जाएगा. फॉर एग्जाम्पल ए इज इक्वल टू 3 1 -5 2, तो माइनस ऑफ ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, -1 आगे आ जाएगा. यहाँ पे -1 भी मान सकते हैं, इसको नहीं भी लिखेंगे तो -1 यहाँ हिडन है. सो ये माइनस के टर्म से साथ सारे मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो -1 के साथ 3 मल्टीप्लाई हो गया तो -3, देन माइनस के साथ 1 मल्टीप्लाई हो गया तो -1, -1 के साथ -5 मल्टीप्लाई हो गया तो 5, -1 के साथ 2 मल्टीप्लाई हो गया तो -2. सो दिस इज द नेगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स ए. नेक्स्ट नंबर 3, डिफरेंस ऑफ मैट्रिसेस. दो मैट्रिक्स का सब्सट्रैक्शन या डिफरेंस कैसे हम लोग फाइंड कर सकते हैं. सेम यहाँ पे वही कंडीशन है, दोनों मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम होना चाहिए. सो मैट्रिक्स ए ए आई जे एंड मैट्रिक्स बी बी आई जे आर द टू मैट्रिसेस ऑफ सेम ऑर्डर. ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर सेम ऑर्डर. देन ए माइनस बी डिफरेंस इज डिफाइंड एज द मैट्रिक्स डी डी आई जे, वेयर डी आई जे इज इक्वल टू ए आई जे माइनस बी आई जे for all values of i minus j. मतलब corresponding elements को हम लोग क्या कर देना है, subtract कर देना. In other word, d is a minus b, which can be written as b and negative of b. Negative of b भी हम इसको लिख सकते हैं. Now next is properties of matrix addition. So matrix addition obeys certain rules. That is, first rule is commutative rule. That is, if a is equal to a i j and b is equal to b i j are the matrices of same order, तो a में b को ऐड करें या b में a को ऐड करें, दोनों का वैल्यू क्या होगा, सेम होगा. दिस इज कॉम्यूटेटिव लॉ. नेक्स्ट एसोसिएटिव लॉ. अगर हमारे पास 3 मैट्रिक्स हैं a b और c, a a i j, b b i j, c a i j ऑफ ऑर्डर सेम ऑर्डर m इंटू n, देन a में अगर b को ऐड कर लें और उसमें फिर c को ऐड करें, का वैल्यू a में ऐड करेंगे b और c के वैल्यू को, तो भी वैल्यू हमारा क्या होगा, सेम होगा. ये है हमारा एसोसिएटिव लॉ. नेक्स्ट नंबर 3, एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी. लेट ए इज इक्वल टू ए आई जे बी एन एम इंटू एन मैट्रिक्स एंड ओ बी दन एम इंटू एन जीरो मैट्रिक्स. जीरो मैट्रिक्स हमने डिफाइन किए थे जिसमें सारे एलिमेंट्स क्या होते हैं, जीरो होते हैं. तो मान लेते हैं कि अगर एम इंटू एम मैट्रिक्स का ही एक जीरो मैट्रिक्स है तो सेम ऑर्डर का, तो दोनों मैट्रिक्स को ए में जीरो को ऐड करें या जीरो में ए को ऐड करें, दोनों केस में किसका वैल्यू क्या होगा, ए ही होगा. सो इन अदर वर्ड्स, जीरो इज कॉल्ड एडिटिव आइडेंटिटी ऑफ मैट्रिक्स. कभी ये ऑब्जेक्टिव में ये पूछा जाता है. तो नेक्स्ट इज एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स. सो इफ ए इज इक्वल टू ए आई जे एम इंटू एन बी एन एनी मैट्रिक्स, देन वी हैव अनदर मैट्रिक्स माइनस ऑफ ए. तो हम लोग जानते हैं ए में किसी भी क्वांटिटी को माइनस ऑफ ए क्वांटिटी को ऐड करेंगे तो क्या होगा, जीरो होगा.
या फिर माइनस ऑफ ए में ए को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, जीरो मैट्रिक्स आएगा. सो माइनस ए इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ ए और नेगेटिव ऑफ मैट्रिक्स ए. नेक्स्ट प्रॉपर्टीज ऑफ स्केलर मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स, जो हम लोगों ने पढ़ा कि के से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है. सो इफ ए इज इक्वल टू ए आई जे एंड बी इज इक्वल टू बी आई जे विद आर टू मैट्रिसेस ऑफ सेम ऑर्डर एम इन टू एन एंड के एन एल आर द टू स्केलर्स, देन के टाइम्स ए प्लस बी इज इक्वल टू के ए प्लस के बी. सिमिलरली के प्लस एल इंटू ए इज इक्वल टू के ए इंटू एल ए. सिंपल सा है, जैसे हम लोग करते हैं सेम है, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए. k टाइम्स a प्लस बी इज इक्वल टू के टाइम्स के, ए का वैल्यू हमारा ए आई जे है, b का वैल्यू बी आई जे है, सेम वैल्यू. k प्लस एल ए और a की जगह पे ए आई जे पुट कर दें तो के ए प्लस एल ए. नेक्स्ट एक प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं इस रिलेटेड. सो प्रॉब्लम है हमारा, इफ a इज इक्वल टू 8 0 4 -2 3 6 एंड b इज इक्वल टू 2 -2 4 2 5 1 then find out the matrix x such that 2a plus 3x is equal to 5b. यहाँ पे हम लोग को matrix x find करना है. So, सबसे पहले हम इस equation को solve करेंगे. As we know that 2a plus 3x is equal to 5b, it is given. So 3x is equal to 5b minus 2a. So x is equal to क्या हो जाएगा, 1 by 3 times 5b minus 2a. अब यहाँ b की जगह पे b के मैट्रिक्स को लिखना है जो हमारा दिया हुआ है, a की जगह पे a के मैट्रिक्स को हमको लिखना है. तो हम लोगों ने लिखा यहाँ पे 1/3 यहाँ पे है. सो ये हो जाएगा 5 से मल्टीप्लाई होके सारे टर्म्स 5 × 10 फिर 10, 5 × -10 -10, 5 × 4 = 20, 5 × 2 = 20 एंड 5 × 24. So 5 × 2 = 10, 5 × -2 = -10, 5 × 4 = 20, 5 × 2 = 10, 5 × -5 = 25, 5 × 1 = 5. सिमिलरली यहाँ पे हम लोग -2 से मल्टीप्लाई करेंगे, आगे वाले साइन को प्लस कर लेते हैं. सो -2 × 8 = 16, -2 × 0 = 0, -2 × 4 = -8, -2 × -2 = 4, ये 4 है, -2 × 3 = -6, -2 × 6 = -12. अब इस मैट्रिक्स एडिशन से दोनों को ऐड करेंगे तो 10 + -16, -10 × 0, 20 - 8, 10 + 4, -25 - 6, -25 - 6, 5 - 12. तो सॉल्व करने से हमारा वैल्यू आ जाएगा -6 - 10 = 12 - 14 - 31 - 7. अब ये 1/3 है, स्केलर क्वांटिटी है, ये सारे के साथ डिवाइड होगा, या इसको हम लोग कह सकते हैं तो -6 / 3 इज इक्वल टू -2, -10 / 3 इज इक्वल टू -10/3, 12 / 3 इज इक्वल टू 4, 14 / 3 इज इक्वल टू 14/3, -31 / 3 is equal to -31/3, 7 / 3 is equal to -7/3. तो ये हमारा आंसर हो गया, यही है मेरा x मैट्रिक्स का वैल्यू. नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, फाइंड x एंड y इफ x प्लस y इज इक्वल टू 5209 एंड x माइनस y इज इक्वल टू 3601 - 1. सो सबसे पहले हम लोग को x फाइंड करना है, तो अगर इस दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड करेंगे तो y कैंसल आउट हो जाएगा, x निकलेगा. सो x प्लस y प्लस x माइनस y दोनों को ऐड कर रहे हैं, ये दोनों मैट्रिक्स ऐड हो जाएगा क्योंकि दोनों का ऑर्डर सेम है, 2 × 2 का मैट्रिक्स है. ये भी 2 × 2 का मैट्रिक्स है और ये भी 2 × 2 का मैट्रिक्स है. सो 5 + 3 = 8, 6 + 2 = 8, 0 + 0 = 0, 9 - 1 = 8. यहां से दोनों को ऐड करेंगे तो y और माइनस वाई कैंसल आउट हो जाएगा, x प्लस x इज इक्वल टू हो जाएगा 2x. सो x इज इक्वल टू हो जाएगा 1/2 टाइम्स 8 0 8 0 8, दैट मीन्स 1/2 से मल्टीप्लाई करेंगे या 2 से डिवाइड करेंगे, सेम वैल्यू है. तो ये हो जाएगा 8 / 2 = 4, 8 / 2 = 4, 0 / 2 = 0, 8 / 2 = 4. ये हो गया मेरा x मैट्रिक्स का वैल्यू. सिमिलरली
दोनों मैट्रिक्स को अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो x और x कैंसिल हो जाएगा, y माइनस और माइनस y हो जाएगा 2y। तो इधर हम लोग को सीधे सीधे सब्ट्रैक्ट करना है, तो 5 माइनस 3 2 माइनस 6 0 0 9 माइनस माइनस प्लस। सो ये हो गया 5 माइनस 3 2 माइनस 6 0 माइनस 0 9 प्लस 1। तो y निकालना है, तो इधर 2 जो है इधर हाफ में आ जाएगा। So 5 minus 3 is equal to 2, 2 minus 6 is equal to minus 4, 0 minus 0 is equal to 0, 9 plus 1 is equal to 10. So half se divide karenge, so ye ho jayega 2 divided by 2 is equal to 1, minus 4 divided by 2 is equal to minus 2, 0 divided by 2 is equal to 0, 10 divided by 2 is equal to 5. So ye hamara solution hua. Is tarah se baaki aur bhi problem hum log exercise 3.2 mein dekhenge. और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिक्स, दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन कैसे हम लोग कर सकते हैं।